तो भाई लोग, आज मैं जवान मूवी ट्रेलर के साउंड इफेक्ट को रिक्रिएट करने वाला हूँ। और जहाँ शाहरुख सर के डायलॉग्स हैं वहाँ मैं अपनी वॉइस देने वाला हूँ। ये तो शुरुआत है, बट आई होप रिजल्ट्स बहुत ही कमाल के होने वाले हैं। एंड साउंड इफेक्ट के लिए मैंने कौन से वेबसाइट का यूज़ किया है ये मैं आगे बताऊंगा। अगर वीडियो को स्किप किए तो सिंगल मरोगे, देख लिया। स्टे ट्यून। तो इसका लेंथ 2 मिनट 12 सेकंड का है। मैं बस 43 सेकंड तक ही इसे एडिट करूंगा, क्योंकि 43 सेकंड की वीडियो के लिए 35 साउंड इफेक्ट का यूज़ किया है मैंने। एंड ऑब्वियसली मिकास के पास बड़ा बजट और बड़ी टीम होती है, पर आज मैं अकेला बनाऊंगा। जय महाश्मती। ऑलराइट, अब मैं यहाँ पे एक एक फ्रेम को पॉज करके देखने लगूंगा तो बहुत वक्त लगेगा, इसलिए यहाँ मैं सीन एडिट ऑप्शन का यूज़ करूंगा। अच्छा, मैंने इंट्रो में बोला था कि साउंड इफेक्ट के लिए कौन से वेबसाइट का यूज़ करने वाला। एपिडेमिक साउंड। एपिडेमिक साउंड पे तुमको बहुत ही अच्छे साउंड ट्रैक्स एंड हर तरीके के साउंड इफेक्ट्स मिलेंगे। वैसे ये वीडियो स्पॉन्सर्ड नहीं है, मुझे सच में अच्छा लगा ये प्लेटफॉर्म। तो यहाँ पे ऑटोमेटिक सारे सीन्स कट हो चुके हैं। अब फर्स्ट क्लिप के साउंड इफेक्ट को सुनते हैं। थंडरस्टॉर्म। साउंड इफेक्ट्स पर क्लिक करके यहाँ मैं टाइप करूँगा थंडर क्रैक। इसमें से मुझे सिलेक्ट करना है, ओके, ये फाइनल। बस यहाँ से डाउनलोड करूँगा और जंप टू द सॉफ्टवेयर। तो यहाँ मैं इन दोनों को करूँगा अनलिंक और साउंड इफेक्ट को करूँगा डिलीट। और जो मैंने साउंड इफेक्ट को डाउनलोड किया है सिंपली यहाँ पर रिप्लेस कर देंगे। अब सुनते हैं। वेरी गुड। तो सेकेंड सीन में ट्राइबल बंदा एक इंस्ट्रूमेंट बजा रहा है। हाँ, तो थोड़ा थोड़ा मैच हो रहा है। तो यहाँ मैं फटाफट 3-4 सीन्स को एडिट करके दिखाऊंगा। बहुत हार्ड। तो अब बारी है वॉइस ओवर की। मेरे पास स्टूडियो वाला माइक तो नहीं है, बस एक छोटा सा बोया का माइक है। तो शुरू करते हैं। मैं कौन हूँ, कौन नहीं, पता नहीं। मैं कौन हूँ, तू कौन है। सॉरी, को कह रहा। गुड ट्राई बडी, गुड ट्राई। फाइनली भाई साहब बहुत सारा मेहनत के बाद बन गया। अगर मैं सिर्फ साउंड इफेक्ट को ऐड करता तो मज़ा नहीं आता, इसलिए एक तगड़ा सा बैकग्राउंड म्यूजिक ऐड किया है। अपनी कुर्सी की पेटी बांध लो, मौसम बिगड़ने वाला है। मैं कौन हूँ, कौन नहीं, पता नहीं। को किया वादा हूं, मैं अधूरा एक इरादा हूं। मैं अच्छा हूं, बुरा हूं, पुण्य हूं या पाप हूं, ये खुद से पूछना, क्योंकि मैं भी आप हूं। मैं कौन हूँ, कौन नहीं, पता नहीं। माँ को किया वादा हूँ, या अधूरा एक इरादा हूँ। मैं अच्छा हूँ, बुरा हूँ, पुण्य हूँ या पाप हूँ, ये खुद से पूछना, क्योंकि मैं भी आप हूँ। तो भाई लोग, कैसा लगा वीडियो? अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करो यार। तुम लोग लाइक नहीं करते। यूट्यूब एल्गोरिदम को खुशी मिलती है लाइक एंड कमेंट करने से। एंड सब्सक्राइब कर रही है तो भगवान तुम्हारा भला करे।